तुसीं सुन रहे हो किताब सच दी भाल विच जिसते लेखक हन डॉक्टर दलजीत सिंह। 33वें भाग विच सुनो जंग खात्मे उपरंत जर्मनी विच नरसंहार। आवाज गुरजंट सिंह रूप वाली। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। भविख नूं अपने काबू हेठ करना होवे तां वधिया ढंग है कि उस नूं आपे ही घड़ लवो। भविख घड़न दे चक्कर विच इंसान ਅਤੇ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਘਾਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। 1984 ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਤੇ ਫੌਜੀ ਹਮਲਾ ਭਵਿੱਖ ਘੜਨ ਦੀ ਇੱਕ ਦੇਸੀ ਲੜੀ ਦਾ ਆਖਰੀ ਅਧਿਆਇ ਸੀ। ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਉਕਸਾਈ ਵਧਾਈ ਭੜਕਾਈ ਅਤੇ ਆਖਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਲੜਾਈ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿੱਤ ਪਿੱਛੋਂ ਸਰਾਵਾਂ ਅਤੇ ਪਰਕਰਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮਰਦ ਔਰਤਾਂ ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਜੰਗੀ ਕੈਦੀ ਫੜੇ ਗਏ। ਅਤ ਗਰਮੀ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਕੈਦੀਆਂ ਅਤੇ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਜ਼ਿਆਦਤੀਆਂ ਅਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਖੀਂ ਵੇਖੇ ਗਵਾਹ ਜਿਉਂਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਉੱਤੇ ਕਈ ਲੇਖ ਅਤੇ ਪੁਸਤਕਾਂ ਛਪੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਅਕਾਰਨ ਘੜੇ ਹੋਏ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਜੰਗ ਕਤਲ ਅਤੇ ਤਬਾਹੀ ਲਈ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਅਸੂਲਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਉੱਤੇ ਬੇਅੰਤ ਦੰਡ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਇੰਜ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਸਨੇਮਰ ਮੁਆਫ਼ੀ, ਨਾ ਹੀ ਅਜਿਹੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਦੇ ਝੁਕਦੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੰਗ ਪਿੱਛੋਂ ਕਤਲ ਹੋਇਆਂ ਦੇ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਅੱਤ ਘਿਰਣਾ ਯੋਗ ਵਾਕ ਵੀ ਮਿਲੀ। ਚੋਖੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਪਿੱਠ ਪਿੱਛੇ ਬੰਨ੍ਹੇ ਹੋਏ ਸਨ। ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਕਿ ਕੇਵਲ ਨਿਹੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਬੇਬਸ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ ਉਡਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਸਿਵਲ ਸਰਜਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖੀਆਂ ਸਨ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੱਤਰਕਾਰ ਕੰਵਰ ਸੰਧੂ ਵੀ ਸੀ। 1971 ਦੀ ਭਾਰਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਅਤੇ ਸੈਂਕੜੇ ਭਾਰਤੀ ਜੰਗੀ ਕੈਦੀ ਬਣੇ। ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ ਇਹਨਾਂ ਜੰਗੀ ਕੈਦੀਆਂ ਨਾਲ ਚੰਗਾ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਸ਼ਿਮਲਾ ਸਮਝੌਤਾ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਆਖਰ ਸਭ ਕੈਦੀ ਰਾਜ਼ੀਬਾਜ਼ੀ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਅਤੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਪਰਤ ਗਏ। ਦੋਹਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਵਤੀਰੇ ਦੀ ਕੁੜੱਤਣ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ। ਜਿੰਨੇ ਬੇਅੰਤ ਜ਼ੁਲਮ ਅਤੇ ਕਤਲ ਪੱਛਮੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਅੰਦਰ ਹੋਏ ਹਨ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਨੇ ਦੂਜਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਰਣਨ ਕਰਨਾ ਮੇਰੇ ਜਿਹੇ ਤੁਸ਼ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵੱਸ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਦੀਆਂ ਦਾਸਤਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਹਿਤ ਅਤੇ ਇਤਿਹਾਸ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਹੈ। ਮੀਡੀਆ ਅਤੇ ਟੀਵੀ ਉੱਤੇ ਪੂਰਾ ਗਲਬਾ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਕੰਮ ਅਕਲੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਸਾਨੂੰ ਪੱਛਮ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਅਤੇ ਅੱਤ ਮੁਹੱਜ਼ਬ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਅਗਵਾਈ ਅਤੇ ਕਮਾਈ ਲਈ ਪੱਛਮ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਹਾਂ। 225 ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਆਪ ਘੜਨ ਦਾ ਬੀੜਾ ਅਕਸ਼ਨਾਜੀ ਯਹੂਦੀ ਬੈਂਕਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜਰਮਨੀ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਰੌਥਚਾਈਲਡ ਸੂਦਖੋਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਅੱਜ ਬੈਂਕਰਾਂ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਲਾਣਾ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਅਤੇ ਅੱਤਿਆਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪੱਛਮੀ ਗੋਰਿਆਂ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਸਥਾਨਕ ਰੈੱਡ ਇੰਡੀਅਨ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਸਫਾਇਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਕੇਵਲ ਵਨਗੀ ਮਾਤਰ ਹੀ ਰੈੱਡ ਇੰਡੀਅਨ ਵਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਰੋਮਨ ਕੈਥੋਲਿਕ ਚਰਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਿੱਠ ਉੱਤੇ ਸੀ। 10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਰਾਕ ਅਤੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅਕਾਰਨ ਲਗਾਤਾਰ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹਨ ਅਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਟੇ ਗਏ ਹਨ। ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਦੇਸ਼ ਤਹਿਸ਼ ਨਹਿਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਹਨ। ਅੱਜ ਉਸ ਦਰਿੰਦਗੀ ਉੱਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਾਂਗੇ ਜੋ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਜਰਨੈਲ ਆਈਜ਼ਨਹਾਵਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰਸਾਨੀ ਅੰਦਰ ਗੋਰੇ ਯੂਰਪੀ ਜਰਮਨ ਫੌਜੀ ਕੈਦੀਆਂ ਉੱਤੇ ਢਾਹੀ ਗਈ। ਹੁਣ ਵੇਖੀਏ ਇੱਕ ਜਰਮਨ ਫੌਜੀ ਦੀ ਹਾਲਤ, ਜਿਹੜਾ ਦੂਜੀ ਵਿਸ਼ਵ ਜੰਗ ਦੀਆਂ ਕਈ ਲੜਾਈਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਕੁਦਰਤ ਆਸਰੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਛੁਡਾ ਕੇ ਜਬਰੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਸਿਆਸਤ ਉਸਦੇ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨੇੜਿਓਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੰਘਦੀ। ਜਰਮਨ ਫੌਜ ਨੇ ਜਿੱਧਰ ਤੱਕਿਆ ਉਹ ਉੱਧਰ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ। 1945 ਦੇ ਮੌਸਮ ਬਹਾਰ ਵਿੱਚ ਜਰਮਨ ਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਤਬਾਹ ਸਨ। ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜਿਉਂਦੇ ਮੋਏ ਦੀ ਖਬਰ ਨਹੀਂ।
चारे पास्यों फौज घिरी पई है, करना की है? हथियार सुट के आत्म समर्पण, बन गए जंगे कैदी। जंग दे आखरी साल सर्दियां दी ठंड कड़ाकेदार सी, अते जान दा नां नहीं सी लैंदी। उत्तों बारिशां ने बुरा हाल कीता सी, बूट टुटे पए सन, कपड़े उदड़दे जांदे सन, मत मारी पई सी। हुण हथियार सुट्टो जां गोली नाल मरो, ये हुंदी जे जंग दी असलीयत। जर्मन जंगी कैदी अमरीकन हाथां विच सही सलामत पहुँच जांदे हन। कुल जर्मनी अंदर जर्मन कैदियां दे 200 कैंप हन। हर कैंप विच एक वड्डा खुला अहाता है, जिस दे चारे पासे जिथों तक नज़र जांदी है कंडियाली तार है। हज़ारां जर्मन पहलां ही इत्थे हन। कई घंटे चिकड़ विच चल के कैदी पहुँचदा है। पेट विच वट पै रहा है, खाली करन लई टिकाणा लभण लई नज़र घुमाउंदा है, होरनां तों पुछदा है। जवाब मिलता है, लैटिन नां दी इत्थे कोई थां नहीं जिथे जी करदा बैठ जावो। कैदी पहलां थक्या मरिया सी, भुखा सी, सहमिया सी, हुण ओह फौजी गंदा भी हो गया। अगे पिछे हर पासे जर्मन जंगी कैदी हन, सब लैटिन नूं ढूंढ रहे हन। दिन बीत चलिया है, लत्तां थक के चूर हन, बैठण लई कोई थां नहीं, खाण लई कुछ नहीं मिल रहा। झट पता लग जांदा है कि कई दिन पहलां तों आए कैदियां नूं वी ना खाणा मिलिया ते ना पाणी। पर इंज किवें हो सकदा है? जनीवा कन्वेंशन साफ कहिंदी है कि जंगी कैदियां दे नाल वतीरा किवें होना चाहीदा है। जरूर किते भुल होई है, उम्मीद करिए शायद इन्नी ठंड अते मीह विच किते आसरा मिल जावे। वर्दी गिल्ली है, बहादुर सिपाही तुहाडे आले दुआले रोंदे पए हन, भुख त्रेह उनिंदरे अते रड़े विच खलोते। मौसम दे मारे एक एक करके डिगणे शुरू हो गए हन। पहला मरदानगी गई, फिर स्वैमान गया अते अंत जान वी। जो भी डिग पिया उसका मूँह मल मूत्र अते चिक्कड़ तो फिर नहीं उठ सकिया। जो मरिया उसकी लाश घसीड़ के एक तंबू विच लजाई जाती है, जिथे उसके कपड़े उतारे जाते हैं। पछाण पट्टी कट के दो टोटे की जाती है, नंगे शरीर उत्ते अजिहे कैमिकल छिड़के जाते हैं जिन्हां दे नाल शरीर जल्दी गल जाए। अजिहा शरीर वड्डी खाई विच सुट्टिया जाता है। अमरीका दे हाथ आए 17 लाख जर्मनी जंगी कैदियों नूं सोच समझ के भुख ठंड अते बीमारी दे नाल इंज खत्म किया गया। अजिहा नरसंहार जरनैल आइजनहावर जी दे सीधे हुक्म अनुसार किया गया। लिखती रूप विच उन्हां दे हुक्मां ने यह फरमाया, कैदियों के वाड़ियां विच कोई छत जां किसी सुख का साधन नहीं होगा। स्टीफन एम्बरोज ने आइजनहावर की जीवनी लिखी है। इस काम लई उसनूं आइजनहावर के कुछ निजी पत्र पढ़ने लई मिले सन। आइजनहावर केवल नाजी सरकार जां उपरले लीडरां नाल नहीं बल्कि कुल जर्मन कौम नाल नफरत करदा सी। उसकी इच्छा सी वध तों वध जर्मनां नूं मिटा दिता जावे। आइजनहावर नूं खबर सी कि फौजी कैदियों उत्ते अजिहे अत्याचार अंतरराष्ट्री जुर्म सन, इसलिए उसने जंगी कैदियों के नाँ की थां घड़ लिया बेहथियार किते दुश्मन जां DEF। स्विस रैड क्रॉस भी इन्हां कैदियों तक नहीं सी पहुँच सकती। जंग खात्मे के ऐलान पिछों कई चिर पिछों तक आइजनहावर के खास जर्मन DEF कैंप चलते रहे। आइजनहावर ने फौजियों नूं भुखे भाणे ताड़ के रख्या होया सी अते उन्हां तों जंगी कैदियों का हक भी खोह लिया सी। 17 लाख इंसानां नूं मारना अते टिकाणे लाउणा कोई छोटा काम नहीं सी। मरदियां मुरदियां अते लोथां नाल भरियां खंदकां दियां चौकियां तस्वीरां अते फिल्मां बनाईयां गईयां। हो सकदा है कि इन्हां ही तस्वीरां दी कथित यहूदियां दी दुरदर्शा विखाउण लई वरतों कीती गई होवे। मुरदा तस्वीर ने किहड़ा बोलना है कि मैं यहूदी हाँ जां जर्मन। जरनैल आइजनहावर कुल यूरोपी फौजां दा मुखी सी, सब उसके हुक्मां अनुसार हो रहा सी। केवल जनरल पैटन ने हुक्मां दी परवाह नहीं कीती। जंग खत्म होंदिया ही जनरल पैटन ने जर्मन कैदी फौजी घरों घरी जाण लई खुले छड्ड दित्ते। आइजनहावर दी झिड़क पिछों भी उह सुधरिया नहीं, इसलिए उसकी कमान खोई गई।
अमरीका परत के भी वह नर संघार स्कीम के विरुद्ध रहा। शायद इसलिए दसंबर 1945 एक अणहोने जिहे कार हादसे मारिया गया। जरनैल आइजनहावर नूं की तकलीफ सी कि उसने जंगी कैदियों का नाम बदल के तां जो कोई इतराज़ ना उठे सचमुच लखां कैदियों नूं भुखे मरवा दिता। असल विच वह अमरीकन सरकार के हुक्मां की पालना कर रहा सी। यह हुक्म किवें पैदा होया? अगस्त 1944 जर्मनी अंदर आने वाली काबज फौजी हकूमत बारे एक किताबचा हैनरी मारगैनबो वालों लिखा गया। इस विच विस्तार किया गया सी कि किवें शहरी जिंदगी बहाल की जाए और तबाह होया जर्मनी अपने पैरों उत्ते खड़ा किया जाए। प्रधान रूजवेल्ट ने पढ़द्या ही इस किताबचे नूं रद्द कर दिता। हैनरी ने कहा, इंग्लैंड विच बहुगिनती लोकां दा ख्याल है कि जो कुछ भी होया उस विच कुछ नाजियां नूं छड्ड के बाकी जर्मन वसों दा कोई दोष नहीं सी। पर रूजवेल्ट ने कहा कि कुल जर्मन वसों आधुनिक सभ्यता दे खिलाफ षड्यंत्र विच शामिल होण दी कसूरवार है। मुकदी गल, एक नवां किताबचा तैयार होया, हुक्म नंबर JCS 1067। इस अंदर काबज अमरीकी फौज नूं हुक्म सी कि जर्मनी दी वित्ती मुड़ उसारी लई कोई कदम ना चुके जाण। नाल ही यह हुक्म सी कि भुख अते बीमारी ऐसी नीवें पद्धर उत्ते रखी जावे कि उन्हां तों काबज फौजां नूं कोई खतरा ना रहे। आइजनहावर नूं भेजिया एक खुफिया हुक्मनामा अक्तूबर 17, 1945 तक लागू रहा जदों पोस्ट डैम समझौता होया। हुक्म JCS 1067 उत्ते सख्ती दे नाल अमल किया, जिसका सिट्टा सी 17 लाख जर्मन फौजी कैदियों की भुख कारण मौत। पिछों जा के इस नरसंहार की जिम्मेवारी सोवियत संघ के उत्ते बार बार थोपी गई। आइजनहावर का पिछोकड़ शायद उसकी जर्मना प्रति पागल अन्नी दुश्मनी बारे चानना पा सके। उस समय अमरीका अज वांग सुधरिया नहीं सी, बल्कि नस्लवाद पूरे जोरां उत्ते सी। स्कूल विच पढ़दे आइजनहावर नूं हैडमास्टर ने पुछया कि तेरा पिछा एशियाई है, तू दिसदा होर तरह का है। बच्चे ने जवाब दिता, नहीं। होर पुछ गिछ कीतियां वह मन गया कि उसका पिछा यहूदी है। हैडमास्टर ने कहा, तदे ही तेरा पिछा एशियाई है। अमरीकन मिलटरी अकैडमी अंदर केवल गोरियां नूं ही लिया जांदा सी। आइजनहावर इको एक उकाई सी। अकैडमी अंदर उस नूं ट्रबल स्वीडिश ज्यू करके जाणिया जांदा सी। किताब सच दी भाल विच लेखक डॉक्टर दलजीत सिंह। पूरी किताब सुन लई यूट्यूब चैनल गुरजंट सिंह रूपवाली सबसक्राइब करो। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।